लोन वुल्फ हम बचपन से खेलते आए हैं, पर इसके बाहर कभी नहीं गए क्योंकि अभी तक इस सीक्रेट रास्ते से बाहर जाने के बारे में नहीं पता था ना। टीम अप कर लो, फाइट करने का टाइम नहीं है दोस्त। चारों ओर देखने के बाद हमें बस एक येलो डोर मिलता है जो कि आपको भी पता है खोलने का नाम नहीं लेता, और खोलेंगे भी नहीं, सीधा दीवार तोड़ के निकलेंगे। मतलब थोड़ी सी छोटी मोटी ट्रिक्स का यूज करके कोशिश तो पूरी करेंगे यहाँ से बाहर निकलने की। अब ये दोस्त ठीक पीछे की साइड ग्लू वॉल लगाएगा, और जादू तो नहीं हुआ लेकिन अब जरूर होगा। भाई प्लीज सही से वॉल लगाना, बस एक बार इसके बाहर निकाल दो, सच में मजा आ जाएगा। आपको 4 लड्डू खिलाएंगे।